अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद मेहो और आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ट्राईपॉड का रिव्यू। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसा ये ट्राईपॉड है और किस तरह की इसकी बिल्ड क्वालिटी है और क्या क्या इसकी के अंदर हमें फीचर्स मिल जाते हैं। मैं आपको पहले ही बता दूं, ये काफ़ी अच्छा एक ट्राईपॉड है, मुझे ये बहुत पसंद आया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है हमारा ट्राईपॉड और यहाँ पर आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं 3110। तो चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं, लेकिन अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने इसे लोकल मार्केट से बाय किया है, ख़रीदा है। तो वैसे तो ये दराज डॉट पी के पर भी अवेलेबल है, लेकिन वहाँ पर आपको बहुत महंगी डील मिलेगी और वहाँ पर महंगी डील के साथ साथ डिलीवरी चार्जेस अलहदा लगेंगे और उसके अलावा टाइम भी आपका बहुत ज़्यादा कंज्यूम्ड होगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सबसे पहले लोकल मार्केट में इसे चेक करें कि ये अवेलेबल है या नहीं। अगर नहीं है तो फिर आप दराज डॉट पी के से ख़रीद सकते हैं। प्राइस मैं आपको अभी बताता हूँ इसी वीडियो में। तो चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ से इसे कर लेते हैं अनबॉक्स और उसके बाद सबसे पहले हमें देखने को मिलता है ये एक माउंट, एक अदद। इसे साइड पे रख लेते हैं और उसके बाद हम अपने ट्राईपॉड को निकाल लेते हैं। उसके अलावा देख सकते हैं बॉक्स में हमें कुछ नहीं मिलता, तो बॉक्स को हम साइड पर रख देते हैं। तो ये है हमारा पाउच और पाउच के अंदर हम देख लेते हैं हमारा ट्राईपॉड। पहले हम इसे खोल लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर पाउच भी काफ़ी अच्छा है, इससे आपका जो ट्राईपॉड है वो सिक्योर रहता है। और उसके बाद हम यहाँ से देख सकते हैं आप, ये है हमारा ट्राईपॉड और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ट्राईपॉड। तो ये है हमारा ट्राईपॉड और चल शुरू। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी हमें देखने को मिल जाती है। आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छा बिल्ड किया गया है और काफ़ी अच्छा इसका वेट भी है, तकरीबन आधा किलो का है ये। मैं अपने अंदाजे से बता रहा हूँ। तो हम यहाँ पर माउंट को इसके साथ अटैच कर लेते हैं। तो दोस्तों अब इसका मैं साइज़ जो है वो बड़ा कर लेता हूँ। तो यहाँ से आप सबसे पहले आपने करना ये है कि आप यहाँ पर इन क्लिप्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ से सब क्लिप्स को ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ से आप इसे बड़ा कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसे काफ़ी बड़ा कर दिया है। आपने क्लिप्स को ओपन करना है और इसे बड़ा करना है और वापस क्लिप को बंद कर देना है। दोस्तों आप इसे यहाँ से भी बड़ा कर सकते हैं, आपने इसे वापस कस देना है। तो ये है दोस्तों इसकी टोटल हाइट, आप देख सकते हैं ये है इसकी टोटल हाइट। तो दोस्तों बात कर ली जाए इसके फीचर्स की, तो सबसे पहला हमारा जो फीचर है वो इस हैंडल का है। हमने क्या करना है, इसे खोलना है और आप देख सकते हैं अब ये मूव हो रहा है। आप इसे किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, आगे और पीछे। तो जहाँ भी आप करना चाहते हैं उधर रख के इसे क्लोज़ कर दीजिए, बंद कर दीजिए। उसके बाद जो सेकंड फीचर है हमारा वो है ये वाला स्क्रू। आप इसे खोलिए और उसके बाद आप इसे इधर भी मूव कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा दूसरा फीचर, मैं इसे वापस क्लोज़ कर देता हूँ। और तीसरा जो फीचर है हमारा, आप इस वाले स्क्रू को खोलिए और आप देख सकते हैं आप इसे इस डायरेक्शन में भी अब मूव कर पा रहे हैं। तो आपको जिस तरह रखना है, जिस तरह आपको एडजस्टेबल लगे, आप वहीं पर इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इससे ये ज़ाहिर होता है कि आप 360 कहीं भी इसे मूव कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा फ्रेम हासिल कर सकते हैं मोबाइल से। और दोस्तों एक और जो फीचर है, आप इस माउंट को अगर हटा दें तो आप यहाँ पर अपना कैमरा भी लगा सकते हैं इस माउंट में। तो दोस्तों मैंने अभी तक कैमरा ट्राई आउट नहीं किया है, मैं अभी अपना फ़ोन ही इस्तेमाल करूँगा इससे, और ना ही मेरे पास फ़िलहाल कैमरा अवेलेबल है। उसके अलावा दोस्तों एक और बहुत ही अच्छा जो इसका फ़ीचर है वो ये है कि यहाँ पर आपको ये लेवल मिल जाता है।
दोस्तों इस लीवर से आप ये पता लगा सकते हैं कि आपका जो मोबाइल की डायरेक्शन है, या आप कह सकते हैं फ्रेम आपका बिल्कुल सीधा है या नहीं। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर हमें इसके अंदर मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो ये मेरे दोस्त और मैंने 2 यूनिट बाय किए हैं, और ये हमें 1400 के 2 यूनिट्स हमने ख़रीदे हैं लोकल मार्केट से, यानी कि 700 का एक है ये ट्राईपॉड। लेकिन दराज डॉट पी के पे आपको ये मुख्तलिफ़ प्राइस में मिल जाएगा। आपको 1200 का भी मिल जाएगा, और आपको 730 रुपये का भी मिल जाएगा। अब वो आपकी मर्ज़ी है, आप जौन सा मर्ज़ी ख़रीदिए। और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप सबसे पहले इसे लोकल मार्केट में ट्राई करें। अगर आपको ये लोकल मार्केट में मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों मैं एक दफ़ा फिर आपको इसकी लेंथ ट्राई आउट करा देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और अगर कोई सजेशन है या फिर मैं अपनी वीडियोस में कहीं पर गलती करता हूँ तो प्लीज़ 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 मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप हमारे चैनल स्मार्ट टेक को सब्सक्राइब कर लें। अब सब्सक्राइब करना बहुत आसान है। वीडियो के बिल्कुल नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके साथ ही एक बेल आइकन होगा, आप उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पा सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।